दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सौरभ गेमर। तो आज हम क्या खेलें? क्या खेलें? हाँ, किल्स रिकॉर्ड खेल लेते हैं। एक आवाज़ थोड़ी कम कर लेता हूँ। और यार, मैं कल की वीडियो आज ही अपलोड कर रहा हूँ क्योंकि कल घर पे पापा होंगे, आप समझ लो आप। ठीक है, तो चालू करते रहता हूँ। तो देखते कैसे आते सामने वाले बंदे, और मैं पूरा ट्राई करूँगा पीसी प्लेयर जैसा खेलने का, बैठ के जो लोग लोह लगाते हैं ना वैसे। देखते होता है कि नहीं अपने से। मेरे हिसाब से तो हो जाना चाहिए, नहीं भी हो सकता, मेरे को क्या पता। कौन से कर ले? सबसे पहले ये और ये यार, तो बस यार कुछ नहीं बंदे, थोड़ा सपोर्ट करो यार। 4-5 सब्सक्राइबर है। भाई मारो मुझे, मत मारो, ऐसे ही बोल रहा हूँ। हेड मारने की यार, इनको आवाज़ें कभी कम नहीं होती। और इसको इधर रखो। देखो गाइस, ऐसे ग्लू वॉल लगाते हैं प्रो प्लेयर, मूव ऐसे ग्लू वॉल लगाते हैं। और अपने प्रो है ना, अपने अलग ही नशे है। बताऊंगा अभी जब अगली बार ग्लू वॉल आएगी। देखना, हेड देखो भाई, ऐसे पड़े नहीं अभी, तभी हेड देखो भाई। इसलिए नहीं पड़ेगा, पता बोला ना, अब पड़ेंगे हेड। अभी भी नहीं पड़े, अच्छा पड़ेंगे पक्का, बोलो पक्का नहीं। ओ भाई क्या था, मैं पहले बता दूँ, मैं कोई हैकर यूज़ नहीं करता, इसके लिए बता रहा हूँ बस। मैं क्या पता मैं पीसी प्लेयर हूँ भाई, मैं मोबाइल एंड्रॉयड प्लेयर हूँ। ठीक है, यार मेरे पास मैं कोई टॉपअप ही नहीं करता, पैसे ही नहीं है, क्या करें। ओ भाई, दो बंदे गया। अब मैं लूँगा MP5। अब देखना आप लोग हेड बस, यो देखना। नहीं पड़े अभी, तो चालू ही नहीं किए। बे यार, मैंने अभी गलती से पीसी प्लेयर जैसे नहीं लगाया। हेड देखे ना, अभी नहीं पड़े। ओनली रेड नंबर, सोचो भाई, मैं खेलता हूँ मैं यार, अभी बात ही अलग है। ओ बहुत कमाल, गया बंदा। ये राइट भाई, ओपी बोलते। तो गाइस आज के लिए इतना ही, बाय बाय।